Good morning, students. So this is my second video. Yesterday we talked about management as art. Of course, talking about nature of management. So we talked about management as art. Quick recapitulation. Recapitulation में क्या आएगा? मैरी पाकर फॉवर्ट ने क्या कहा था? Management is the art of getting work done through others. तो management as art में हमने 3 पॉइंट्स करे थे. एक हमने करा था existence of theoretical knowledge, दूसरा personalized application और तीसरा practice and creativity. इनको हमने तीनों को प्रूव किया था कि ये तीनों प्रूव होते हैं, इसलिए मैनेजमेंट क्या है 100% आर्ट है. आज हम बात करेंगे वी विल टॉक अबाउट मैनेजमेंट एज साइंस. सबसे पहली चीज, जब हमने आर्ट की बात की थी तो आपने कहा था कि आर्ट का मतलब क्या होता है, समथिंग लाइक ड्राइंग और समथिंग. अब साइंस की बात करेंगे तो क्या बोलेंगे? साइंस का मतलब होता है हमारी 10th स्टैंडर्ड की लैब, वहां पर एक्सपेरिमेंट और हम एसिड और डिफरेंट तरह के सॉल्ट्स मिला रहे हैं, समथिंग लाइक दैट, एंड देन यू राइटिंग ऑब्जर्वेशन इन प्रैक्टिकल फाइल. आपके हिसाब से साइंस ये है तो बिल्कुल ठीक है, इट्स परफेक्ट आंसर. बट व्हेन वी स्टडी एनीथिंग एज अ डिसिप्लिन, anything as a discipline, when it is studied, science becomes a different thing. There's a different connotation altogether to this particular word, to this vocabulary. Science का यहाँ पर मतलब क्या है? I've just done a definition for you where I've just left few words vacant or blank. I've written science is systematic body of knowledge based on what? General, यहाँ आएगा general truth और ऑपरेशन ऑफ जनरल लॉ. नाउ जब हम बात करते हैं बेस्ड ऑन जनरल ट्रूथ और ऑपरेशन ऑफ जनरल लॉ, यहाँ पर जनरल का मतलब क्या है? जनरल लॉ मतलब कि जो हर जगह यूनिवर्स में एप्लीकेबल है, हर जगह एप्लीकेबल है, वो सच्चाई है, प्रूवन फैक्ट है. हम उसकी कुछ कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन डिफाइन कर चुके हैं, हमने उसको ऑब्जर्व किया है, एक्सपेरिमेंट किया है, उस पर पढ़ाई की है, एंड दैट इज वाई उस चीज को हमने बोला कि वो साइंस है. तो साइंस के 3 फीचर्स हैं जो हमारे सामने आते हैं. देयर आर 3 फीचर ऑफ साइंस व्हिच कम इन आवर माइंड. फर्स्ट इज सिस्टमैटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज. साइंस का पहला फीचर है सिस्टमैटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज. द सेकंड फीचर इज प्रिंसिपल बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन. दूसरा एक्सपेरिमेंटेशन, व्हाट केम इनटू योर माइंड व्हेन वी टॉक्ड अबाउट साइंस. एक्सपेरिमेंट आया था, ऑब्जर्वेशन आया था, सो सेम एक्सपेरिमेंटेशन. एंड थर्ड थिंग इज यूनिवर्सल वैलिडिटी. जब हमने बात करी जनरल ट्रूथ की तो मैंने आपको बताया था कि इसका मतलब है यूनिवर्सली एप्लीकेबल है, और हमने बात की है कि हाँ बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, बहुत सारे ऐसे लॉज हैं, बहुत सारे ऐसे साइंस के रूल्स हैं जो कि यूनिवर्सली एप्लीकेबल है. सबसे पहले वी कम बैक टू आवर फर्स्ट पॉइंट, सिस्टमैटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज. व्हाट एग्जैक्टली डू वी मीन बाय सिस्टमैटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज? वी से science is based on principles. Yes, we have lot many principles of science. Second, all principles have cause and effect relationship. Undoubtedly, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है ऑलरेडी लॉ ऑफ ग्रेविटी. लॉ ऑफ ग्रेविटी अगर याद हो, न्यूटन के सिर पे, वो पेड़ के नीचे बैठा था, उसके सिर पे एक एप्पल गिरा तो उसको रियलाइज हुआ कि भाई हर चीज जो है वो ऊपर से नीचे ही आती है. अगर किसी भी चीज को ऊपर फेंक दो तो वो कहाँ आएगी? नीचे ही आएगी. एंड देयर इज नो डाउट अबाउट दैट. सो क्या है, हम बात कर रहे हैं लॉ ऑफ ग्रेविटी की. जो चीज आप फेंकेंगे वो नीचे आएगी. इसका मतलब क्या कि उसका कॉज एंड इफेक्ट क्या है? कॉज क्या था? लॉ ऑफ ग्रेविटी. इफेक्ट क्या हुआ? चीज नीचे आई. और ये क्या है? एक प्रिंसिपल है जिसको हमने प्रूव कर दिया, सिस्टमैटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज. सेकंड पॉइंट, वी आर टॉकिंग अबाउट प्रिंसिपल बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन. प्रिंसिपल्स आर फर्स्ट डेवलप. पहले हम उनको डेवलप करते हैं, फिर क्या करते हैं? उनको किस चीज की बेसिस पे डेवलप करते हैं? फिर हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं. यू मस्ट हैव डन द सेम थिंग इन योर 10th स्टैंडर्ड प्रैक्टिकल नोटबुक. एक्सपेरिमेंट, ऑब्जर्वेशन, और फिर उसका रिजल्ट निकला. वो कैसे किया? टेस्टेड रिपीटेडली, बार बार उसको टेस्ट किया. किस चीज में? कंट्रोल्ड कंडीशन में. ऑफ कोर्स लैब में टेस्ट कर रहे थे, खुले में तो टेस्ट कर नहीं सकते. इफ यू डू एनी काइंड ऑफ टेस्ट ऑफ एनी काइंड ऑफ एसिड्स एंड सॉल्ट्स इन ओपन, यू नो कितना बड़ा धमाका होगा. फिर तो हमें किसी और चीज की जरूरत ही नहीं पड़ेगी. So when we talk about principles are developed on the basis of experimentation and observation. जो आप कॉमन सॉल्ट बनाते हैं और उसका रिजल्ट होता है NaCl plus H2O. भाई इसको बैलेंस आप खुद कर लीजिएगा, मुझे नहीं आती है साइंस, आई एम अ मैनेजमेंट टीचर. तो सबसे पहले हमने क्या करा कि हमने इसको बैलेंस किया. कहाँ किया ये? आपने सारा का सारा एक्सपेरिमेंट कहाँ पे किया? आपने किया अपनी लैब में. सो प्रिंसिपल बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन. थर्ड पॉइंट में कम टू यूनिवर्सल वैलिडिटी. साइंस बिल्कुल यूनिवर्सल है. साइंटिफिक प्रिंसिपल्स हैव यूनिवर्सल वैलिडिटी एंड एप्लीकेशन.
मुझे ये पता है कि जब मैं 8वीं क्लास में थी तो मैंने एक प्रिंसिपल पढ़ा था, आर्किमिडीज प्रिंसिपल। व्हेन द बॉडी इज फुल्ली और पार्टली इमर्स्ड इन वाटर इट डिस्प्लेसेस वाटर इक्वलेंट टू इट्स वेट। मुझे ये पता है, मैंने जब 8वीं करी थी तो मैंने ये पढ़ा था। मुझे लगता है आपके मम्मी पापा ने भी ये पढ़ा होगा, आपने भी 8वीं में ये पढ़ा होगा। आर्किमिडीज का प्रिंसिपल आज तक नहीं बदला है, यूनिवर्सल वैलिडिटी एंड एप्लीकेशन। न्यूटन का थर्ड लॉ, टू ईच एंड एवरी एक्शन देयर इज इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन, वो भी आज तक नहीं बदला, वैसा का वैसा ही है। सो इसका मतलब क्या कि जो साइंस के प्रिंसिपल्स है दे हैव देयर यूनिवर्सल वैलिडिटी। नाउ फ्रॉम हियर वी स्विच ऑन टू इज मैनेजमेंट साइंस। अब ये क्वेश्चन बड़ा मुश्किल है आंसर करना, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं, थोड़ा ही मुश्किल है। हम अंडरस्टैंड करेंगे एंड देन विल ट्राई टू इवैल्यूएट इट। किस तरह से मैनेजमेंट साइंस है कि नहीं। सबसे पहली चीज, जैसे हमने बात करी थी बॉडी ऑफ नॉलेज की, यहाँ पर वी केम टू दैट टाइम इन आर्ट वी स्टडीड बॉडी ऑफ नॉलेज एंड देन वी कंपेयर्ड। यहाँ पर भी हम बॉडी ऑफ नॉलेज पढ़ रहे हैं एंड वी गोइंग टू कम टू बॉडी ऑफ नॉलेज। Is management body of knowledge? Yes, of course. Why? Because it has some principles. These principles and theories, what happened to them? They are developed over a period of time. हल्के develop हुए हैं. Pioneers of management have been there since 19th century. They are developing the principle of management and they are trying to work on it and they are trying to practice on it. And once they observe, experiment and they try to get the result out of it, they try to prove it that yes, management की अपनी own vocabulary है. We have our own vocabulary and we communicate in that vocabulary. If you remember on the very first day when I talked about the basic difference between goals and objective, what did I tell you? That goals and objectives both are different. Objective is the desired end result and goals are the ways to achieve it. Means है, aim है, चलते जाना है उसकी तरफ। तो ये हमें डिफरेंस बताया। लोग उसको क्या करते हैं, इंटरचेंजेबली यूज करते हैं। वो कहते हैं गोल्स और ऑब्जेक्टिव सेम है। लोग प्लान और स्ट्रेटेजीज को, दोनों को कैसे यूज करते हैं, इंटरचेंजेबली यूज करते हैं। जबकि स्ट्रेटेजीज हम आगे पढ़ेंगे इज अ टाइप ऑफ प्लान, प्लान का एक तरीका है। So that vocabulary is available to us and nobody else. So the pioneers of management know that management is body of knowledge. We have proved it and the proven fact is yes, management is body of knowledge. So if you have science as body of knowledge, we have management as body of knowledge. Second point. Second point is based on experimentation. Lovely. We also experiment. We have experimented many things. Many principles have been experimented. There's a person called Hawthorne. He created an experiment. He created two groups, Group A and Group B. Group A, he gave them an environment where a group of people was given no breaks, no coffee breaks. Imagine, no coffee breaks, uniform, very dungeon and very uncongenial working environment, very dim lighting, and people had to work from morning for next 8 hours without any break. In the second group, another group of people was taken, too many coffee breaks, no uniform, and of course the other one had a supervisor also to check them after every 2 minutes. Here no supervisor. And they were given a lot of lunch breaks, coffee breaks, whatever they wanted to do. Only thing was they had to work for 8 hours with lovely lightning system, no dungeon working, and they could work as they like. But after 8 hours, the manager wanted the result. Can you answer where the results were better? Of course, you will say where the people were very strict and they were put under a lot of observation. No. Where there was no observation, no bosses, nobody there, a lot of lunch break, people tried to finish work because they were happy. Now, this may not be true for your class, because naughty children won't allow you to finish off your work, and the moment the teacher is not there, you feel more happy. That's a different thing, and the work never gets completed. But when you're working as a professional, in order to get your position as well as your salary, you work like that. So Hawthorne's experiment gave a very different view to what we usually say that I work best under pressure and there are a lot of things like that. So it did not work here, the Hawthorne's experiment. Now what happened? What exactly went away? What we taught, principles are evolved, experimented and observed in management also, tested on human beings, and you will not believe, on human behavior. And human beings and human behavior is unpredictable.
unpredictable. Results are, you cannot predict them. That means as simple as that. And very few people are trained with these principles, and those who are trained do not apply. Why they do not apply? तुम जाकर मैनेजमेंट के 14 प्रिंसिपल्स पढ़ के घर में जाकर पापा को बोलो, पापा मैं 14 प्रिंसिपल्स पढ़ के आया हूँ, अब मैं बताऊंगा काम कैसे करना। पापा ने बोला चल बैठ जा यहाँ से, इतने सालों से मैं काम कर रहा हूँ, तू मुझे सिखाएगा। एग्जैक्टली द सेम थिंग। क्यों? क्योंकि अलाउ ही नहीं करते हैं। So we don't use those principles. Those who are trained also do not use these principles. Human behavior is totally unpredictable. तभी हम कहते हैं कि अरे यहाँ पर तो ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन कंट्रोल कंडीशन में है, यहाँ तो किस पे कर रहे हैं? अनकंट्रोलेबल ह्यूमन बीइंग के ऊपर। So this point is proved to be not exactly. This point is proved to be not being management as science. Means what? कि हम ये कहते हैं कि ये वाला पॉइंट जो है वो मैनेजमेंट साइंस को कैंसिल करता है, प्रूव नहीं करता, क्योंकि एक्सपेरिमेंट किस पे हो रहा है? ह्यूमन बीइंग्स के। सो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? दिस इज अगेन प्रूव टू बी व्हाट? रॉन्ग, नॉट प्रूव्ड। Hence prove that this is not science. Management is not science. Next, last one, universal validity and application. अब बात करते हैं साइंस की। साइंस में यूनिवर्सल वैलिडिटी एंड एप्लीकेशन, लेकिन मैनेजमेंट के साथ क्या हो जाता है? भाई मैनेजमेंट के प्रिंसिपल जो है ना वो फ्लेक्सिबल है और साइंस के प्रिंसिपल रिजिड। बन गए। आर्किमिडीज का प्रिंसिपल आज तक नहीं बदला, लॉ ऑफ न्यूटन आज तक नहीं बदला। प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट 14 प्रिंसिपल्स हैं। मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ 14 प्रिंसिपल्स का और उनकी एप्लीकेशन कैसे बदल जाती है। जैसे डिविजन ऑफ वर्क है। डिविजन ऑफ वर्क का मतलब होता है काम को डिवाइड और सब डिवाइड करना और लोगों की कैपेबिलिटी, कैपेसिटी, कैलिबर के हिसाब से उनको काम दे देना। कोई दिक्कत नहीं, दे दिया। अब रिपीटेडली मैं वही काम 16 साल 20 साल से कर रही हूँ। एक के लिए होगा या मैं तो स्पेशलाइजेशन आ गई, मैं तो उस चीज़ का राजा बन गया। दूसरे के लिए होगा यार कितना बोरिंग काम है, रोज जाओ सेम काम करो, सेम काम करके वापस आओ। दैट मीन्स व्हाट? Principles of management being applied have to be modified as per the given situation. Of course, I told you here human behavior is unpredictable. I just proved it. Again, I'm proving it. In this point, the division of work, किसी को monotonous लगता है, किसी को specialization लगती है, और principles of management को जब हम apply करते हैं organization में, हमें उनको change करना पड़ता है, modify करना पड़ता है। बहुत सारे ऐसे principles हैं जिनमें हम कहते हैं कि नहीं बस एक जैसे होना चाहिए। जैसे for example unity of command है। यूनिटी ऑफ कमांड में कहते हैं एक बॉस और बहुत सारे सबऑर्डिनेट्स होने चाहिए। एक ऑर्गेनाइजेशन में एक बॉस और बहुत सारे सबऑर्डिनेट्स अग्री है। एक क्लास में एक टाइम में एक टीचर होनी चाहिए। अगर 2 टीचर हो तो प्रॉब्लम्स आ जाएंगे। ऑफ कोर्स इमेजिन करो एक क्लास 2 हाफ्स में बटी हुई है और आधी क्लास को आपको अकाउंटेंसी पढ़ाई जाएगी, आधी क्लास को बिजनेस स्टडीज। देयर विल बी सो मच ऑफ ओवरलैपिंग एंड अल्टीमेटली द 2 टीचर्स विल स्टार्ट पुलिंग ईच अदर्स हेयर एंड थ्रोइंग ईच अदर आउट ऑफ द क्लास कि मैं पढ़ाना चाहती हूँ और मैं पढ़ाना चाहती हूँ और व्हाटएवर। सो principles of management are flexible and principles of science are very rigid, and they have to be modified. The principles of management have to be modified and applied, and that is why we say that a validity or an application is not at all universal. Point proven कि ये वाली बात भी management as science के साथ जब टैली करते हैं हम साइंस के साथ तो management as science प्रूव नहीं करती, ये भी कैंसिल हो जाती है। तो इस वाले पॉइंट पे हम क्या लिखेंगे? अगेन दिस गेट्स व्हाट? इट गेट्स कैंसिल। तो हमारा सिर्फ एक पॉइंट प्रूव हुआ है क्या? कि मैनेजमेंट क्या है? 100% बॉडी ऑफ नॉलेज है। जब हम बात करते हैं एक्सपेरिमेंटेशन की तो ये पॉइंट प्रूव नहीं हुआ है। जब हम बात करते हैं यूनिवर्सल वैलिडिटी की, ये पॉइंट प्रूव नहीं हुआ है। ये पॉइंट इसलिए प्रूव नहीं हुआ कि यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं? ह्यूमन बीइंग्स की बात कर रहे हैं। उनका बिहेवियर क्या है? अनप्रेडिक्टेबल है। यहाँ पर हम किस बात पे बात कर रहे हैं? यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि हमें प्रिंसिपल्स को मॉडिफाई करना पड़ता है। तो कंक्लूजन क्या कहता है? कंक्लूजन कहता है कि क्या है मैनेजमेंट? मैनेजमेंट जो है इट इज इन एग्जैक्ट साइंस। अगर आपको क्वेश्चन आता है इन एग्जैक्ट साइंस के ऊपर तो इसका मतलब क्या है कि मैनेजमेंट प्रूव की गई है कि ये साइंस नहीं है। सिर्फ एक क्राइटेरिया पूरा होता है बॉडी ऑफ नॉलेज का और बाकी 2 क्राइटेरिया फुलफिल नहीं होते। It is inexact science. Why? Because it is not like physics or chemistry. It is neither comprehensive, ठोस नहीं है, मजबूत नहीं। It is neither comprehensive, not precise, exact नहीं, एक जैसी नहीं, जैसा कहते हैं वैसी नहीं है। It is like soft science. किसकी तरह है? सोशल साइंस जैसी इनएग्जैक्ट साइंस है, क्योंकि यहाँ पर 2 पॉइंट्स हैं जो इस चीज को प्रूव करने से रोक देते हैं कि ये साइंस है।
Thank you so much. Meet you next time.